আসানসোল পোলো মাঠে শ্রী নরসিংহ বাঁধ বালাজি ধামের রজত জয়ন্তী উৎসবে অংশ হিসেবে আজ আটত্রিশ জোড়া নব বিবাহ সম্পন্ন হয় দশ থেকে বাইশে ডিসেম্বর পর্যন্তই চলমান এই উৎসবে আওতায় আগামী কাল এবং পরশু মিলিয়ে মোট একশো আটটি জোড়া বিবাহ অনুষ্ঠিত হবে আজকের অনুষ্ঠানে উপস্থিত ছিলেন অযোধ্যা শ্রী দিলীপ দাস ত্যাগী মহারাজ তিনি বলেন শ্রী নরসিংহ বাঁধ ধামের সন্তোষ ভাইজির নেতৃত্বে এমন একটি মহান অনুষ্ঠানের আয়োজন সত্যি প্রশংসনীয় আর প্রথম ধাপে আটত্রিশ জোড়া বিবাহ সম্পন্ন হয়েছে আগামীকাল ও পরশু বাকিদের বিবাহের মাধ্যমে একশো বিবাহের লক্ষ্যে পূর্ণ হবে नरसिंहबाद बालाजी धाम की पच्चीसवीं वर्षगांठ है जिसकी जिसके उपलक्ष्य में रजत जयंती अमृत महोत्सव का कार्यक्रम रखा गया है रजत जयंती अमृत महोत्सव के अंतर्गत एक सौ आठ कन्याओं का सामूहिक विवाह है श्री राम कथा जिसका वाचन करने के लिए अयोध्या धाम से स्वयं श्री जगतगुरु गुरु रामानंदाचार्य स्वामी राम दिनेशाचार्य महाराज पधारे हुए हैं जिनकी कथा दस तारीख से प्रारंभ हो गई है कलश यात्रा के साथ आपने कवर किया होगा दस तारीख से कलश यात्रा के साथ श्रीराम कथा का शुभारंभ हो गया आज तेरह तारीख को हमारे विवाह का प्रथम चरण है जो प्रारंभ हो गया आप देख रहे हैं आज हम अड़तीस जोड़ों का विवाह करने जा रहे हैं टोटल हम तीन दिन में एक सौ आठ का विवाह करेंगे एक सौ आठ से ऊपर जा रही है हमारी संख्या एक सौ आठ का विवाह आज अड़तीस जोड़ों का विवाह आप देखेंगे जिसका जो कथा मंडप है हमारा आज वो विवाह मंडप बना हुआ है और अड़तीस जोड़े सभी सब परिवार एक परिवार के साथ एक जोड़े के साथ पचास लोगों को आमंत्रित किया गया है एक जोड़े के साथ पचास लोग बाकी तो सब सारे लोग रहेंगे ही एक जोड़े के साथ 25 कन्या के साथ और 25 बर के साथ ये सब सारी तैयारी हो रही है ये नरसिंहबाद बालाजी धाम बरनपुर आसनसोल একসা ঐতিহাসিক কার্যক্রম কর দিয়া হয় কি মানব আজ বরণপুরমে মহাকুম্ভ লাগা বক্সর থেকে আগত সৃষ্টি একশো গঙ্গপুত্র ত্রিদণ্ডী স্বামী মহারাজা বলেন কন্যা দান সর্বশ্রেষ্ঠ দান যা আমাদের শাস্ত্রে উল্লেখ আছে সন্তোষ ভাজির মতো উদ্যোগে আজ একশো কন্যার বিবাহ হচ্ছে যা সত্যিই অতুলনীয় अनुष्ठने उपस्थित छे समाजसेवी पवन गुटगुटिया आर पी खेतान हरिनारायण अगरवाल सह श्री नरसिंह बांद बालाजी धाम बहु भक्त तो और स्थानीय बसिंदारा ये अद्भुत यज्ञ होने जा रहा है क्योंकि ये कन्या का विवाहिक यज्ञ के समान है और यहाँ तो एक सौ कन्याओं का यज्ञ यानी यज्ञ हो रहा है ये तो महायज्ञ है ठीक है ना इसमें सबको अपना अपना सहयोग जरूर करना चाहिए अपने सामर्थ्य के अनुसार क्योंकि ऐसे ऐसे कार्यम कार्यक्रम कोई साधारण मनुष्यों के बस की नहीं। के नहीं है एक कन्या के विवाह करने में हालत खराब हो जाती है संतोष भाई जी ने तो एक सौ आठ कन्याओं का अपने आप अनुष्ठान रखा है तो महायज्ञ से भी बड़ा अपने आप यज्ञ है इसलिए ये और वो भी बंगाल में बंगाल की धरती पर ये बहुत बड़ा भगवान की विशेष कृपा है और ऐसा अनुष्ठान तो सबको करना चाहिए क्योंकि सनातन धर्म का ऐसे ही विस्तार होगा जो सबको अपना मान ले वही अपने आप में ओरिजिनल महात्मा है सत्ता है तयसी है इन्होंने अपना समझ करके एक सौ कन्याओं का विवाह करें ताकि जो गरीब तबके के लोग हैं जिनका समर्थ नहीं है सबके लिए अधिक व्यवस्था है अलमारी की व्यवस्था है यानी जो भी दिए जाते हैं बच्चियों की व्यवस्था वो सब दी जा रही है ठीक ना? इसी तरह आज भी है और रात में भी है कल भी है परसों भी है तीन दिन पर करें अपना सहयोग अपना योगदान जो भी देना हो आप लोग दे हमारे कुछ कलकत्ता से आई महिला समिति श्री सोनू भाई जी उपस्थित हुए हैं आशीर्वाद जेहतु ये शहर का आसनसोल कॉर्पोरेशन है उनको तो एवं आसनसोल कॉर्पोरेशन जेहतु आम आमदनी दायित्व रहेगा আমি ওদের সাধারণ জানাচ্ছি এবং নরসিংহান বালাজি খান যারা আজকে এই অনুষ্ঠানটা করেছে মানে এতজন গরিবের এতজন অসহায় মানুষের এই বিয়েটা মানে দিচ্ছে মানে এটা যে কত উন্নত ছেড়ে দিন মানে কত মহৎ কাজ মানে সেটা বলে বোঝানো যাবে না আমি পুরো বালাজি